पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम नसीहत करते रहो, तुम अपने परवरदिगार के फजल से ना तो काहिन हो और ना दीवाने।
सब्र किए रहो। तुम तो हमारी आंखों के सामने हो, और जब उठा करो तो अपने परवरदिगार की तारीफ के साथ तस्बीह किया। रात के बाज औकात में भी और सितारों के गुरूब होने के बाद भी उसकी तंजीह किया करो।